क्या आपने कभी सोचा है कि ट्रेन में रेत क्यों डाली जाती है? दरअसल ट्रेन की पटरी जब गीली हो जाती है या ट्रेन को किसी ढलान से ऊपर की ओर चढ़ना होता है तो पहिए स्लिप होने लगते हैं, जिससे निपटने के लिए इस सेट बॉक्स में सूखी रेत डाली जाती है। फिर जैसे ही पहिए स्लिप करते हैं तो ऑटोमेटिक ट्रेन ड्राइवर इसे ऑन कर देते हैं, जिससे पहियों में घर्षण की मात्रा बढ़ जाती है और ये इमरजेंसी ब्रेक मारने पर ट्रेन को जल्दी से रोकने का और डैमेज हुई पटरी से निकलने के लिए इस रेत का इस्तेमाल किया जाता है।